Hello students, today we are going to do exercise 3. Question number 1, find the place value of. We'll take question A. Okay, see, 3 in 8,35,182. Okay, so in this question, we have to find out the place value of 3 from this number. हमें 3 की प्लेस वैल्यू फाइंड करनी है इस नंबर में से. सो फॉर फाइंडिंग द प्लेस वैल्यू ऑफ 3 हमें प्लेस वैल्यू चार्ट बनाना पड़ेगा. ओके, लुक एट हियर. हाउ मेनी डिजिट्स आर हियर? 1, 2, 3, 4, 5, 6. देयर आर 6 डिजिट्स. ओके, सो वी आर गोइंग टू मेक 6 बॉक्सेस. ओके, so here I have made 6 boxes and I'm going to write their names. Ones, tens, 1 minute. First of all, when we observe the commas, jab hum commas ko observe karenge, so what we will find out? Yes, this is Indian place value system. So hum log jo name likhenge place value ka, it should be according to Indian place value system. So ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s and lakhs. Okay, अब हमें ये number same यहाँ पर as it is इसे उतारना है. We'll start from right hand side. This is the right hand. See, 2, 8, 1, 5, 3, 8. Okay, so 3, there are only 1 3. See, this is number 3. So the place value of 3 is, yes, what? It's a 10,000. So we'll write 3 and multiply by 10,000. So we'll get 30,000. Okay, so the place value of 3 is 30,000. Okay, understood everyone? This is the answer. Okay, so rest are same. Baki bhi isi tarah honge. And all are belongs to Indian place value system. See. Okay. Now come to the next question. Question number 2. The question is, find the difference in the place value of 2 8s in the number. See, this is the number. Okay. Is question mein aapko 2 8s ki. इस पूरे नंबर में 2 8 हैं. दिस इज़ द फर्स्ट 8 एंड देन सेकंड 8. इन दोनों 8 की प्लेस वैल्यू निकालनी है और उसका डिफरेंस बताना है. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल राइट डाउन द नंबर. दिस इज़ द नंबर. क्वेश्चन नंबर 2 है एंड द नंबर इज, दिस वन इज नंबर. I'm not going to read the number right now. Okay, this is the number. So first work that we have to put this number in place value chart. So you can see this is Indian place value system and there are 3, 5, 7, 9 digits. So we'll make 9 boxes. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, and now we are going to write the name. Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, lakhs, 10 lakhs, crore, 10 crore. Okay, clear? Now we are going to put the same number from right hand side. Okay, 8, 2, 1, 8,
2, 3, 7, 5, 2. Okay, clear? Now we are going to put the commas. Okay, let's read the number. Okay, this is the same period. We'll divide all the values according to their period. This is ones period, this is thousands period, this is lakhs, this is crores. Clear? Now let's read. 25,73,28,128. Okay, this is the number. Now we are going to find out the place value of two eights. So here, this is the first eight and this one the second eight. Okay, so we are going to find out the place value. So this is 8. The first 8 place value is 1s. So we'll multiply by 1. We'll get only 8. Now next 8's place value is 1000. So here we are going to multiply this 8 with 1000 number. And we'll get 8000. Okay. Humne yahan pe ये 10 वंस था तो हमने 1 से मल्टीप्लाई किया, ये 1000 था तो हमने से 1000 से मल्टीप्लाई किया. सो हमें प्लेस वैल्यू दोनों 8 की मिल गई हैं. नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप. ओके, नेक्स्ट में अब हम इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे. सो डिफरेंस What is the difference? So write down 8000 minus 8 is equal to 7992. Okay, clear everyone this question? Okay, now question number third. Find the sum of the place value of 3 9s in the number. ये भी इसी तरह होगा. आपको इसे प्लेस वैल्यू चार्ट में लगाना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लगाया है ऐसे ही प्लेस वैल्यू चार्ट बना के. देन इन तीनों नाइन्स के आपको ऐसे प्लेस वैल्यू निकालनी है और इसे आपको तीनों को प्लस कर देना है. ओके, आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज Find the product of the place value and face value of 7 in the number 33,15,703. Okay, आपको इस नंबर में से ये जो 7 है, ये इस 7 की place value और face value दोनों को निकाल के उसका product बताना है. Product का means होता है आपको multiply करना है उसे. Okay, let's start this question. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, प्लेस वैल्यू चार्ट बनाएंगे. यू विल काउंट द डिजिट, 3, 5, 7 डिजिट्स हैं. देन यू विल मेक 7 हाउसेस. गेट हियर. ओके, सो अकॉर्डिंग टू दिस नंबर आई हैव मेक द बॉक्सेस. और अब मैं ये नंबर को इन बॉक्सेस के नीचे लिखूंगी फ्रॉम द राइट हैंड साइड. 3, 0, 7, 5, 1, 3, 3. Okay, this is 33,15,703. Okay, so आपको इस 7 की आपको place value निकालनी है. So what is the place value of 7? Yes, 100. So here you will multiply number 7 with 100 and you will get 700. Okay, so look here students, here I have written place value of 7. Humne nikal li hai place value of 7, 700. And face value of 7 kya hogi? Kisi bhi digit ki face value wo khud hota hai. So face value of 7 is 7. अब हमें क्या निकालना है, प्रोडक्ट. वी शुड फाइंड द प्रोडक्ट. सो हेयर विल डू 700 मल्टीप्लाई
7 is equal to, answer is 7 7s are 49. This is the answer. Okay, clear everyone? Okay students, our next question is, write the expanded form of each of the following numbers. So expanded means किसी भी number को फैला के लिखना. Okay, so there are 6 numbers, हमें इनकी expanded form बनानी है. So I am going to take question number C. Okay, so C. So I have written the number C. Okay, for the expanded form we have to make a place value chart. आप यहाँ पे देखिए, when you see the comma, जब आप comma को observe करेंगे, this is Indian place value system. So we'll make a place value chart according to Indian place value system and we put the number from right hand side. Yes, 9 8 9 7 1 5 3 2 1. Okay, so the number is 12,35,17,989. Okay, so now let's find out the place value. अब इनकी place value निकालेंगे हम. पहले 9 की, 9 कौन से प्लेस पे है, ones के. तो 1 से मल्टीप्लाई किया, देन वील गेट 9 1s are 9. 8 की क्या होगी, 8 को 10 के प्लेस पे है, सो 10 से मल्टीप्लाई किया, सो वील गेट 80. नाउ नेक्स्ट 9, ये किस पे है, 100 के प्लेस पे, सो 900. नेक्स्ट 7, इसके प्लेस पे है 1000 के, सो क्या आया, 7000. नेक्स्ट 1 है, 1 किसके प्लेस पे है, 10000. सो यहाँ पे आया 10000, को 1 से मल्टीप्लाई किया, देन 10000. ओके, नेक्स्ट 5 है, 5 किसके प्लेस पे है, लैक, तो 5 को हम 1 लैक से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ आया 5 लैक. 2 1 2 3. ओके, नेक्स्ट इज 3 पे किस कौन सा है, 10 लैक. अब यहाँ पे हमने लिखा 10 लैक, अब यहाँ पे आ गया 30 लैक. ओके, नाउ नेक्स्ट इज 2. 2 कौन से प्लेस पे है, करोर. अब हम यहाँ पे लिखेंगे करोर, ओके, सो अब हम यहाँ पे लिख देंगे करोर, 2 करोर. ओके, यहाँ पे आ गए 7 ज़ीरोज़. नेक्स्ट, अब यहाँ पे मेरे पास प्लेस नहीं है, देन आई एम गोइंग टू राइट हेयर, ये 1 कौन से प्लेस पे है, 10 करोर के, सो यहाँ मैंने 10 लिखा, और करोर में कितनी ज़ीरोज होती हैं, 7. 1 2 3 4 5 6 7. ओके, तो ये हो गया हमारा 10 करोर. ओके, तो ये हमारे सारे नंबर्स की प्लेस वैल्यूज़ निकल आई हैं. इसको निकालने का मैंने एक आसान तरीका भी बताया था आपको, कि आप पहले ये नंबर लिख लीजिए और फिर बाकी जितने नंबर हैं उतनी ज़ीरो लगाइए, फिर ये लिखिए बाकी ज़ीरो लगाइए, फिर ये नंबर, फिर बाकी ज़ीरो. ओके, थ्रू दिस यू विल क्लियर योर कॉन्सेप्ट. नाउ व्हाट इज़ द नेक्स्ट स्टेप, एक्सपेंड करने के लिए हम क्या करेंगे, हम पहले नंबर को उतारते हैं,
Okay. Here I have written the number. और नाउ अब हम इसी नंबर के अकॉर्डिंग इसे एक्सपेंड करेंगे. ये देखिए नंबर वन है पहले, तो वन का क्या आया है, ये वैल्यू है, तो यहाँ पे हम ऐसे लिखेंगे. ओके ओके, ये वैल्यू सेम हमने लिख ली. अगर इसका इन शॉर्ट आपको सीखना है तो यहाँ पहले वन लिख दो और बाकी के नंबर जो है उसकी जगह ज़ीरो लगा दो. नाउ प्लस का साइन लगाना है. ओके द नेक्स्ट नंबर इज टू. टू की प्लेस वैल्यू पे क्या आया है, गेस, आपको ये नंबर लिखना है. ओके नेक्स्ट प्लस, नेक्स्ट क्या है, थ्री. आप इसके बाद थ्री वाले में देखिए ये रहा. ओके राइट डाउन द नंबर. प्लस नेक्स्ट क्या है, फाइव. फाइव को एक्सपेंड करेंगे, फाइव लाख आएगा. ओके नेक्स्ट वन. वन को एक्सपेंड करेंगे, 10,000 आएगा. नेक्स्ट सेवन. सेवन को एक्सपेंड करेंगे, सेवन का क्या है, 7,000. नेक्स्ट नाइन. नाइन को एक्सपेंड करेंगे, नाइन का क्या है, 900. प्लस नेक्स्ट क्या है, एट. एट को एक्सपेंड करेंगे, 80. प्लस नेक्स्ट क्या है, नाइन, तो नाइन का 9. सो दिस इज़ द एक्सपेंडेड फॉर्म. इट इज़ वेरी ईजी टू फाइंड आउट. ओके अंडरस्टूड एवरी वन, क्लियर. ओके सो नाउ कम टू द नेक्स्ट स्टेप. यहाँ पे आएंगे अब हम. राइट द फॉलोइंग नंबर्स इन शॉर्ट फॉर्म. अब आप देखिए इस नंबर को ऑलरेडी एक्सपेंड करके लिखा गया है, अब आपको इसकी शॉर्ट फॉर्म बनानी है. सो व्हाट यू विल डू, आप क्या करेंगे, जो सबसे बड़ा नंबर होगा, ग्रेटेस्ट होगा इसमें से, यानी जो स्टार्टिंग वाला नंबर है आपके लेफ्ट हैंड साइड से, उस नंबर को पहले काउंट कर लीजिए. अब हम ये ए वाला ले रहे हैं, क्वेश्चन नंबर ए, वी आर गोइंग टू टेक क्वेश्चन ए. मैंने ए लिया है, तो ए में जो आपका ये नंबर है इसमें टोटल डिजिट्स हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. हम यहाँ प्लेस वैल्यू चार्ट बना लेंगे. इट इज़ वेरी इजी, बहुत आसान है ये. ओके वंस, टेंस, हंड्रेड्स, थाउजेंड, 10,000, लाख, 10 लाख, करोड़. ओके नाउ आप देखिए, अब आपको यहाँ से स्टार्ट करना है. ठीक है, ये वन है, वन की प्लेस क्या है, वंस, तो यहाँ पे आपने वन लिखना है. ओके ये आपने वन लिख दिया. नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, वन टू, वंस टेंस, सो टू की प्लेस क्या है, टेंस, तो आपको टू को टेंस के प्लेस पे रखना है. अब यहाँ आ जाइए, आप ज़ीरो को नहीं, आप वैल्यूज़ को देखिए पहले. वंस टेंस हंड्रेड, हंड्रेड की प्लेस पे थ्री है, यहाँ लिख दीजिए. नाउ वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, थाउजेंड की प्लेस पे फोर है. नेक्स्ट वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, 10,000, फाइव 10,000 की प्लेस पे है. वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, 10,000, लाख, तो सिक्स इसके प्लेस पे है, लाख के. नेक्स्ट वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, 10,000, लाख, 10 लाख, तो सेवन किसके प्लेस पे है, 10 लाख के. नेक्स्ट वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, 10,000, लाख, 10 लाख, करोड़, एट किसके प्लेस पे है, करोड़ के. तो ये देखिए, अब आप कॉमा लगा दीजिए इसी के अकॉर्डिंग. ओके तो ये देखा आपने, आपका नंबर इजीली आ गया. ये है आपका नंबर, सो वी कैन रीड द नंबर, 8,76,54,321.
Okay, this is the answer. Same way you will do these questions. Question C, A, E. E है. ये वाला हम करके देखते हैं एक इसमें से. सो सबसे पहले जो सबसे बड़ी आपको वैल्यू लग रही है इसकी डिजिट्स काउंट करिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ओके सो विल मेक अ प्लेस वैल्यू चार्ट. दिस इज इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम. सो हियर आई एम गोइंग टू राइट अ प्लेस वैल्यू चार्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ओके वंस टेंस हंड्रेड्स थाउजेंड्स टेन थाउजेंड्स लैक 10 lakh crore 10 crore. ओके नाउ लेट स्टार्ट. ई वाला है. देखिए आप देखिए ये क्या है 7 वंस के प्लेस पे. तो वंस के प्लेस पे 7 लिख गया. ओके नाउ वंस टेंस हंड्रेड के प्लेस पे ये वाला 7. तो हमें यहाँ पे 100 के प्लेस पे 7 लिखना है. अब यहाँ तो कुछ भी नहीं आया नथिंग. डोंट वरी आप पहले लिखते जाइए. नेक्स्ट आइए वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड के प्लेस पे ये वाला 2 है. तो ये रहा 10,000 और यहाँ हमने 2 लिख दिया. ओके नाउ कम हियर वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लैक 10 lakh और किसके प्लेस पे है 10 lakh के. नाउ वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लैक 10 lakh करोड़ 10 crore 10 crore पे ये 1 है. अब जो जितने भी हाउसेस हमारे बच गए हैं वहाँ पे हम कुछ नहीं है देयर इज़ नथिंग. सो हम वहाँ पे 0 लगा देंगे. सो सी इसे रीड करना कितना इजी है. सी 10 crore 40 lakh 20,707. सो इजी. सो हमें हमारा नंबर मिल गया. ये दिस इज़ द आंसर. ओके ओके सो योर एक्सरसाइज 3 इज़ ओवर. थैंक्स फॉर वॉचिंग किड्स. बाय.